हेलो दोस्तों, ये मेरे अभी इलेक्ट्रिकल का पाइपिंग कंप्लीट हो चुका है। ये देखिए, आपको मैं दिखा रहा हूँ। और मेरे पाजी है, ये देखिए, ये सरदार पाजी है। बहुत ही इलेक्ट्रिशियन मस्त है, बहुत ही अच्छा इलेक्ट्रिशियन काम करते हैं। ये अभी वायरिंग करेंगे पावर सॉकेट का। ये देखिए पाजी है। मैं पाजी कितने दिन से काम करने थे? मैंने 5 साल हो गए सर। अभी हम लोग इधर फुलिंग स्प्रिंग इधर सॉकेट से डाल दिए, पावर का सॉकेट से। और ये देखिए, ये इधर जा आ रहा है। यहाँ पे हम लोग फुलिंग स्प्रिंग आ गया। ये फुलिंग स्प्रिंग आ गया। यहाँ पे बैक हो गया। ये देखिए, ये फुलिंग स्प्रिंग हम लोग उधर से डाले। ये फुलिंग स्प्रिंग आ गया, ये देखिए। और मेरा हम लोग इलेक्ट्रिकल का पाइपिंग किए हैं, जो अभी कंप्लीट हो चुका है। और पावर सॉकेट का वायर खींच रहे हैं। ये देखिए, वायर मेरा आ गया सॉकेट के पास। उसके बाद ये देखिए, आपका डाटा इंटरकॉम का है। ये पाइपिंग हो चुका है, बॉक्स लग गया है। ये देखिए, मेरा स्विच का बेडरूम में मैं अभी घुस गया हूँ। ये बेडरूम का मैं दिख रहा हूँ, पाइपिंग दिखा रहा हूँ। और वायरिंग हो चुका है, ये देखिए, लाजवाब। और मेरा एक पावर का सॉकेट यहाँ दिखाया है, जो यहाँ से अभी डीबी से आ रहा है डायरेक्ट। ये मेन है मेरा, यहाँ से दूसरे जगह लुक जाएगा, जो पाइप मैं दिखाऊँगा। ये देखिए, ये मेरा पावर का सॉकेट है। ये अभी इसमें हम लोग वायर फुलिंग स्प्रिंग डालेंगे और वायर डालेंगे। आप सब मेरे चैनल पर बने रहे, इसी तरह हम आपको दिखाएंगे नॉलेज। दूसरा बेडरूम में मैं घुस गया हूँ अभी। ये देखिए, वायरिंग हो गया है। ये स्विच का है। ये हम लोग जो वायर दिख रहा है, इसको कनेक्ट करेंगे सॉकेट बॉक्स में। ये देखिए, आप इसी तरह मेरे से ज़्यादा इलेक्ट्रिकल पर बने रहे, आप लोग को सब नॉलेज दूंगा। ये देखिए, हमारी पाइपिंग हो चुका है। अभी हम लोग वायर खींच रहे हैं, पाइपिंग कंप्लीट है। सो गाइस, आपको तो मैं दिखाता ही रहा। ये देखिए, अभी वहाँ वायर आने वाला है। ये फुलिंग स्प्रिंग है। हम लोग पाइपिंग कर रहे हैं, इधर से वायर डाल रहे हैं। और बच्चों को करूँ डाल दूँ, कुछ नहीं करना है। अभी वायर यहाँ पे आएगा। ये देखिए, हम लोग वर्क कर रहे हैं अभी। वायर पुलर को पुल कर रहे हैं। ये देखिए, वायर आ गया हमारे। भाई दवाई मत आना। ये मेरा डीवी है, 1 बाई 1 करके पावर का सॉकेट खींच के कंप्लीट कर रहे हैं। ये देखिए, ये पावर का डीवी है, लाइट और सॉकेट का पॉइंट है। ये मेरा रहा किचन, जब हुड, डिश वॉशर, सॉकेट, ये सब है। स्विच है, एलईडी पॉइंट है। ये देखिए, हम लोग पाइपिंग कंप्लीट करते हैं। वायरिंग है थोड़ा बहुत, वही कंप्लीट कर रहा हूँ अभी। ये देखिए, डाटा का डीवी हो गया मेरा। हेलो गाइस, और हम लोग का जो स्विच बॉक्स पेंडिंग है, सॉकेट पेंडिंग है, वो हम लोग लगा रहे हैं। ये देखिए, मसाला है, ये वायर है, ये बॉक्स अभी फिक्स कर दिए हम लोग। ये देखिए। सो गाइस, हेलो दोस्तों, आप लोग को तो मैं जानकारी दिया, उसके लिए आप बहुत ही देर से देख रहे थे। जो डीबी पाइपिंग एंड वायरिंग, वो सब आपको मैं वीडियो में बताया, पिछले आप लोग को दिखाए हैं। उस तरह आप लोग को समझ में आ गया होगा कि इलेक्ट्रिकल का गल्फ़ कंट्री में या कोई भी कंट्री में काम कैसे होता है। गल्फ़ कंट्री में खास करके ये वीडियो है, वो लोग देखेंगे जो इंडिया में है, चाहे बांग्लादेश है, नेपाल है, पाकिस्तान है, वो लोग के लिए ये वीडियो है। वो देख ले और समझ ले, बुझ ले कैसे कंट्री में काम होता है। इसी तरह मेरे चैनल पर बने रहे और मेरा चैनल को लाइक करे और सब्सक्राइब करे, बेल आइकन घंटी को दबा दे प्लीज़। और इसी तरह मैं वीडियो आप लोग को दिखाते रहेंगे। और ये देखिए, आप ही लोग के सामने में है पाइपिंग, इलेक्ट्रिकल का काम कैसे होता है, वो भी आप लोग को जानकारी देना चाहता था मैं। वो भी इस वीडियो में दे दिए, बना दिए हैं। वो लोग आप लोग देख लीजिए, आप लोग के सामने है। और ये आप लोग को इसी तरह वीडियो बनाते कर दिखाते रहूँगा। और ये मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। ओके, थैंक यू।
और लोग गाइस देखते रहे, मेरे इसी तरह चैनल पर बने रहे, आप लोग का आशीर्वाद इसी तरह प्यार देते रहे हमको कि आगे से आगे वीडियो न्यू वीडियो बनाकर आपको नोटिफिकेशन में मिलता रहे और ये आप लोग को मैं दिखाता रहूं और वीडियो बनाकर। ठीक है गाइस, तो इसलिए मेरा चैनल को सबसे पहले आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, प्लीज़ लाइक कीजिए, जितना से जितना शेयर कीजिए। ये मेरा बेडरूम है, ये देखिए अभी हम लोग यहाँ बॉक्स एक मिसिंग है, वो भी बॉक्स लगाएंगे। यहाँ बॉक्स एक फिक्स किए हैं, ये स्विच का है, बेडरूम है, ये पावर सॉकेट है, यहाँ वायरिंग हम लोग कर दिए हैं, कंप्लीट हो चुका है। ये अभी ये प्लास्टर होना बाकी है। उधर एक पावर का है, इंटरकॉम का अभी पाइपिंग हो चुका है, उधर बॉक्स लगाना है। ये बेडरूम है गल्फ लाइन में, ये देखिए आपको गल्फ लाइन का मैं नज़ारा दिखा देता हूँ। बस इसी तरह बना रहे गल्फ लाइन के। ये आप लोग सोचते हो कि इधर उधर का वीडियो बनाया है, ऐसा नहीं है। बिल्डिंग लाइन कंस्ट्रक्टर लाइन का बिल्डिंग है, ये देखिए आप लोग के सामने में है। ये लो गाइस, तो आप लोग समझ गए हैं। और वायरिंग के लिए बेस्ट कटर ही ज़रूरी है। ये जो कटर आपको दिखा रहे हैं, ये कटर है वायर काटने के लिए, बहुत ही अच्छा काम करता है। ये देखिए हम वायर कटिंग करेंगे, बहुत ही अच्छा है कटर आता है। ये देखिए दबा दीजिएगा, वायर कटिंग हो गया, हम लोग के सामने है। इसी तरह आप लोग मेरे चैनल पर बने रहे। वायरिंग करने के समय में मस्ट है कटर, सबसे पहले कटर चाहिए आपको। ये देखिए गल्फ में ऐसा कटर होता है। और ये मीटर है, मीटर के भी बारे में आप लोग को मालूम होगा। इसके लिए जानकारी देने के लिए आप लोग को बहुत ही अच्छे से नॉलेज दे दिया हूँ, समझ गए हैं आप लोग। ऐसे वीडियो देख के, फुल वीडियो देख के आप लोग कुछ इलेक्ट्रिकल काम मालूम हो ही गया होगा। इसी तरह आप बने रहे मेरे चैनल पे।